हाय दोस्तों, आज हमारे पास आई हुई है G900। तो इसमें हमें एग्जॉस्ट लगाना है। कस्टमर का रिक्वायरमेंट है कि मुझे ज़्यादा लाउड आवाज़ नहीं चाहिए, नॉर्मल आवाज़ चाहिए, लेकिन स्टॉक से अच्छी हो। तो फ़िलहाल अब हम इसका डीबी कलर नहीं निकालेंगे, तो आपको आवाज़ सुनाते हैं कि डीबी कलर के बिना आवाज़ कैसी आती है। आइए। तो दोस्तों अभी क्या है ना, इसमें स्टॉक साइलेंसर लगा हुआ है। पहले हम इसकी आवाज़ आपको सुनाते हैं। इसके बाद हम आपको है ना इसमें जो एग्जॉस्ट लगा रहे हैं तो इसकी आवाज़ सुनाएंगे। ये हम लगा रहे हैं इसमें SC। इसके बाद आप साउंड सुनोगे कैसी आवाज़ आती है, बताइएगा। तो गाइस साइलेंसर लग चुका है, इसकी आवाज़ सुनाते हैं आपको। तो दोस्तों आवाज़ तो बहुत अच्छी आ रही है, ना इतनी लाउड है ना कम है। और ये आवाज़ बहुत, जो मीठी आवाज़ बोलते हैं ना, उस तरह की आवाज़ आ रही है और बहुत प्यारी, मुझे तो बहुत प्यारी आवाज़ लगी। दोबारा आपको सुनाता हूँ। तो दोस्तों आप बताइएगा कमेंट करके कि इसमें आवाज़ कैसी लगी, कैसा हमारा काम लगा। और बाकी मैं आपको अच्छी वीडियो और आगे बना के देता रहूँगा। थैंक यू भाई।